Hello friends, welcome back in Tech Omega and my name is Deepak Singh. In this video, I will show you how to customize WinToy themes and menu class in WinToy multi-boot USB flash drives. I already created a video upon how to create WinToy multi-boot flash drives. You can check it on my YouTube channel and video link already mentioned in description box. So you can check it from there. तो आगे बढ़ते हैं. जैसा कि आपने देखा ही होगा कि WinToy से बूट करने पर जो इसकी थीम्स होती है वो कुछ खास अट्रैक्टिव नज़र नहीं आती है. तो इस थीम को अगर आप चेंज करना चाहते हैं या कस्टमाइज करना चाहते हैं तो आप सही चैनल पर हैं, सही वीडियो पर हैं. तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं. तो फर्स्ट ओपन द WinToy ऑफिशियल वेबसाइट, गो टू द डाउनलोड सेक्शन एंड डाउनलोड द WinToy लेटेस्ट वर्जन. कनेक्ट योर पेन ड्राइव ऑन कंप्यूटर एंड मेक श्योर योर पेन ड्राइव मस्ट बी बूटेबल विथ WinToy. If it is already, then update it with the latest version. So this is my WinToy bootable USB flash drives and is already bootable with WinToy utilities. So let's come back on websites and click on documents. From the plugin entry points, all the plugins and their related file must be in the WinToy directory in the first partition of disk. The directory and file name are case sensitive. A JSON file WinToy.json must be placed under the WinToy directory as a configuration file. So आइए चलिए इसको create करते हैं. ये हमारी WinToy का first partition है. इसमें हम यहाँ पे एक directory create करते हैं with the name of WinToy. Directory create हो चुकी है और इसके अंदर हम file create करते हैं WinToy .json. तो आप देख रहे होंगे यहाँ पे दो एक्सटेंशन फाइल दिख रहे हैं, json एंड .txt. तो हम जो .txt है इसको यहाँ से रिमूव कर देंगे, देन यस. तो इस तरीके से ये फाइल WinToy.json क्रिएट हो चुकी है. अब क्रिएट होने के बाद हम बैक करते हैं और इसमें हम एक डायरेक्टरी और क्रिएट करेंगे.
इसके बाद हम एक थीम्स और यहाँ पे ट्राई करते हैं, इज अ रोबो, देन कस्टमाइज द स्क्रिप्ट लाइन रोबो एंड सेव द फाइल, क्लिक ऑन रन द लाइव यूएसबी, ओके. So this is again a beautiful themes. So in this way you can try the best themes for your Wintoy bootable flash drives. Now talk about the Minu class. So what is the Minu class? This portion is called Minu. Minu class को कैसे define करते हैं या भाई कैसे इसको कॉन्फ़िगरेशन करते हैं. सो लेट्स कम बैक ऑन वेबसाइट एंड क्लिक ऑन मीनू क्लास. सो नाउ यू कैन चेक दिस आर द मीनू एंड इज अ मीनू क्लास फॉर आर क्लिनिक्स. यू कैन चेक द लोगो फॉर आर क्लिनिक्स एंड लोगो फॉर वन टू एंड लोगो फॉर मेंचोरो. सो दिस इज अ स्क्रिप्ट फॉर मीनू क्लास. So there is only 4 category for the defined Minu class, but we have some more. So open our script. You can see in my scripts there is a many Minu classes for Windows Server, Windows 10, Windows 7, Arch Linux, Chakra, Debian, Fedora, and so on. So copy this Minu class from here. To from here. And copy. And come back on our USB flash drive. Open the wintoy.json files. And paste this script between two brackets. But before pasting the script, you have to place one colon behind the bracket and paste and save this script and close it. Now check the Minu class by run. Okay, so guys, you can check there is a Minu class for Linux, for Linux Mint, for Ubuntu, for Windows 10 and Windows 7. And now try Minu class on some other themes. Come back on Wintoy USB flash drive, go to the Wintoy directory, open the wintoy.json file, open the themes. So edit the name Taylor and save the file again on mobile live CD. Click on run the live USB, then OK. So you can check the all the Minu classes in colorful. अब तो ये हुई बात themes और Minu class की. इसके साथ कुछ आप अपने पसंद की खुद भी themes इसमें create कर सकते हैं. अपने पसंद की theme create करने के लिए आपको क्या करना है, किसी भी directory theme directory को यहाँ पे just एक clone बनाना है, copy करके इसको paste करना है. उसके बाद आप अपनी पसंद का कोई भी बैकग्राउंड यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, कोई भी पिक्चर्स, कोई भी इमेज डाउनलोड कर सकते हैं. तो हम ये पिक्चर्स यहाँ पे लेते हैं, इसको कॉपी करते हैं एंड पेस्ट. पेस्ट करने के बाद हमें जो ये बैकग्राउंड डॉट जेपीजी है इसको डिलीट करना है, ओल्ड जेपीजी को. और उसके बाद जो हमने यहाँ पे इमेज पेस्ट की है उसे रिनेम करना है एज अ बैकग्राउंड डॉट जेपीजी. इसका एक बार हम यहाँ साइज चेक कर लेते हैं, ओपन विथ पेंट. ओके, देन सेव इट एंड रिनेम द डायरेक्टरी unicorn and come back on the
Vintra.json script. Unicorn. And save the file. Now check it. तो देखिए हमने जो यहाँ पे इमेज सेट की थी वो इमेज एज ए थीम यहाँ पे डिस्प्ले हो रही है, बट इसमें जो मीनू है वो मीनू ये इसके सेंटर में हो रहा है जो कि प्रॉपर यहाँ पे क्लियर दिख नहीं रहा है. तो हम आइए इस मीनू को यहाँ पे शिफ्ट करते हैं. इस थीम्स में मीनू को हम या तो राइट में शिफ्ट कर सकते हैं, लेफ्ट में शिफ्ट कर सकते हैं, या फिर बाय डिफॉल्ट जो है सेंटर है, सेंटर में इसको अलाइन कर सकते हैं. तो इसको यहाँ पे लेफ्ट में या राइट में शिफ्ट करने के लिए हम चलते हैं थीम डायरेक्टरी, देन यूनिकॉर्न. यूनिकॉर्न के अंदर हमें मिलेगा थीम्स, इसको ओपन करना है. और थीम्स में जो सेकंड पे रहा है शो द बूट मेनू. बूट मेनू में यहाँ पे हमें इसको लेफ्ट 30% है, टॉप 30% है, विड्थ 45 एंड हाइट 60% है. तो हमें थीम्स को अगर राइट में शिफ्ट करना है तो लेफ्ट से इसको बढ़ाना होगा. सपोज हम यहाँ करते हैं इसको 60%, देन सेव एंड क्लोज, ओपन इट अगेन. सो नाउ यू कैन सी द मीनू क्लास इज शिफ्टेड इन राइट साइड. तो इस तरह से आप भी अपनी मनपसंद इसमें थीम लगा सकते हैं, मीनू क्लास को चेंज कर सकते हैं, मीनू क्लास को यहाँ पे शिफ्ट कर सकते हैं. सो गाइज आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा. अगर ये वीडियो आपके लिए नॉलेजेबल है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और आपके जो फीडबैक्स हैं हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए. और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को पुल कीजिए ताकि हमारे जो लेटेस्ट वीडियो है वो आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच सके. तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ, नए टॉपिक के साथ. तब तक के लिए थैंक यू एंड कीप वॉचिंग.